أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، ولعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. صدق الله العلي العظيم. ہماری گفتگو آیت نمبر 44 سورہ بقرہ میں مکمل ہو گئی تھی، اور آج ہم آیت نمبر 45، چونکہ جیسا کہ پہلے بھی بیان کیا کہ یہ چند آیتیں در حقیقت آیت نمبر 47 اور آیت نمبر 40 کے درمیان کی آیتیں ہیں، لہذا مفسرین خود پزل ہے کہ یہ آیت جو ہے وہ آیا مسلمانوں سے مخاطب ہے یا مسلمانوں سے مخاطب ہے یا یہودیوں اور بنی اسرائیل سے مخاطب ہے. چونکہ میں نے اس پہ پہلے بھی گفتگو کی تھی کہ قرآن کی آیات کی ترتیب میں تقریباً شیعوں کا اتفاق ہے کہ یہ قرآن کی آیات جو وہ جو فی الحال موجود ہے وہ ترتیب کے اعتبار سے وہ ترتیب نہیں ہے جس ترتیب سے قرآن نازل ہوا ہے، لہذا یہ ایک واضح نہیں ہے کہ یہ آیات مثلا آیت نمبر 43، آیت نمبر 44، آیت نمبر 45، آیت نمبر 46، یہ چار آیتیں آیا یہ چار آیتیں بنی اسرائیل سے مخاطب ہے یا مسلمانوں سے مخاطب ہے، بہت زیادہ واضح نہیں ہے. خود فخر رازی نے بھی، جہل سنت کا بہت بڑا مفسر ہے، اس نے بھی یہ شبہ پہلے تو ڈالا اور پھر خود کہتا ہے کہ نظم قرآن کو مد نظر رکھتے ہوئے کہنا پڑے گا کہ یہ بنی اسرائیل سے مخاطب ہے. اب چونکہ اہل سنت نظم قرآن یعنی قرآن کی آیات بظاہر ایسا لگتا ہے، اب یہ ہے کہ کبھی یہ باقاعدہ کام کیا جائے اور نقد دیا جائے ان کو اور بتایا جائے کہ فلاں یہ فلاں آیت سے جو وہ میچ نہیں کرتی ہے. بہرحال ان لوگوں کا، اہل سنت کا شاید عقیدہ یہی ہے، لیکن بہرحال ہمارے یہاں تقریباً یہ بات شاید متفقن علیہ ہوگی، یہ بات کہ آیات جو ہے وہ یعنی جازمیت کے ساتھ نہیں کہہ رہا ہوں میں، لیکن بظاہر ایسا لگتا ہے کہ ہمارے یہاں شاید یہ اتفاق شاید ہو کہ کم از کم دو چیزیں، ایک دفعہ یہ کہنا کہ یہ آیات میں آپس میں ترتیب نہیں ہے، ایک دفعہ ڈاؤٹ کا اظہار کرنا، شک کا اظہار کرنا. شک تو خوب، شک کا اظہار تو ایزی ہے نا، شک کرنا آسان ہے، کسی بھی چیز میں شک کرنا، شک ڈالنا آسان ہوتا ہے، اور کسی چیز کو ثابت کرنا، یقین کے ساتھ کہنا، قاطعیت کے ساتھ کہنا، یہ مشکل ہوتا ہے. توجہ فرمایا آپ نے. اور اچھا، یہ بھی ہمارے یہاں بھی ایک بات جو وہ بڑی مشہور و معروف ہے کہ شک اچھی چیز نہیں ہے. نہیں، ہمیشہ ایسا نہیں ہوتا ہے. انسان ہر چیز میں جو یقین حاصل کر لیتا ہے یہ اس سے زیادہ خطرناک ہے. جہاں پر یقین نہ ہو وہاں پہ یقین کرنا یہ زیادہ خطرناک ہے. لیکن علی حال جو ہے وہ یہ بات یاد رہے، انسان جتنا
इल्मी लिहाज से कवी होगा, उतना ज़्यादा वो आवाम को जहाँ पर शक यकीन आ रहा होगा वो वहाँ पर जो वो शक करेगा, और ये शक उसका वैलिड शक है, ये वैलिड शक है। वो शख्स जिसकी मजम्मत है वो तौहीद के बारे में, दीन के बारे में शख्स जो कि वो काबिल मजम्मत है, ना ये कि जो वो किसी मतलब के बारे में अगर शक हो तो वो काबिल मजम्मत हो, नहीं, ये बाज़ औक़ात उसके इल्मी होने की दलील है। अला यार, ये भी खुद एक नुक्ता था जो ज़रूरी नुक्ता था। आइए अब हम जो वो देखते हैं इस आयत नंबर 45 के अपने अल्फाज को पहले देखते हैं कि आयत नंबर 45, वस्तईनू बिस्सब्र वस्सलात व इन्ना लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिईन, वस्तईनू वस्तईनू जो है वो इस्तेमाल होता है, तवज्जो करें कि हम पढ़ते हैं इय्याका नअबुदु नअबुदु व इय्याका नस्तईन व इय्याका नस्तईन, वहां पर भी ये इस्तईनू वाले वर्ड इस्तेमाल हुआ है कि हम तेरी इबादत करते हैं और तुझी से मदद को तलब करते हैं। यहां पर आपकी खिदमत में एक नुक्ता बयान करूं के इसके रूट वर्ड जो हैं इस्तईनू के क्या हैं, अब आपके मुमकिन है सीन ते ऐन नून, सही, शायद आप इस तरीके से कहें, नहीं, इसके रूट वर्ड्स वस्तईनू के रूट वर्ड्स हैं ऐन ये और नून, अलिफ सीन ते, ये खास एक अरबी जबान में कहता है कि कहा जाता है कि एक बाब है बाबे इस्तेफाल, उसमें औन, इसके रूट वर्ड है औन, ऐन वाव नून औन, औन किसको कहते हैं, मदद करना, औन कहते हैं मदद करने को, एआनत मदद करना, इस्तियाना मदद को तलब करना, ये बाबे इस्तेफाल की खसूसियत है। हम जब पढ़ते हैं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन तो हम ये नहीं पढ़ते कि हम तेरी इबादत करते हैं और तुझे तेरी मदद करते हैं, तेरी मदद नहीं करते हैं, तुझसे मदद को तलब करते हैं। ये तलब का माना कहां से आता है, ये अलिफ सीन ते, ये जो शुरू में अलिफ सीन ते आया है बाबे इस्तेफाल का, इसकी वजह से तलब का माना आता है, हम तुझसे मदद को तलब करते हैं। तो यहां पर भी क्या है, वस्तईनू वस्तईनू फेले ऑर्डर है, यानी कुरान अब चाहे जो है वो मुसलमानों से चाहे बनी इसराइल से, सही ना, दोनों इहतमाल है, यहाँ पर दोनों के एतबार से देखते हैं कि मुफस्सिरीन ने क्या माना किया और देखते हैं कि क्या सही माना है। खो वस्तईनू यानी मदद को तलब करो, खुब किससे मदद को तलब करो, खुब ये बात तो वाजह है, कुरान ने सूरह अलहम्द में हमको बता दिया कि मदद से वो सिर्फ खुदा से तलब की जाती है, सही ना, अगर हम गैर खुदा से मदद तलब भी करते हैं तो भी हमारा अकीदा ये होना चाहिए कि खुदा ने इख्तियार और ताकत और कुदरत दी है। खुब तवज्जो फरमाए, आपने खुदा ने कुदरत और ताकत दी है, बस जो है वो मदद इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, वहां पे हतमन हमने गुफ्तगू की होगी इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन में, के खुदा से मदद को तलब कर देना ये कॉन्ट्रडिक्शन नहीं है कि हम गैर खुदा से मदद को तलब करें। अब ये यहां पर फिलहाल मेरा ख्याल है कि हतमन वहां पर गुफ्तगू की होगी, लेकिन ये बात बहरहाल वाजे है कि कॉन्ट्रडिक्शन नहीं है, तजाद नहीं है, कि इंशाल्लाह आयत नंबर अल्लाह भला करे आयत नंबर 48 में, आयत नंबर 48 में इस पर गुफ्तगू रहेगी, आयत नंबर 48 में इस पर गुफ्तगू रहेगी, किस बात पर, कि एक तरफ हम कहते हैं
इयाका नस्ताईन, खुदा ही से तलब मदद करते हैं, और गैर खुदा से मदद को तलब करना जायज है। तो ये जो बज़ाहिर कॉन्ट्रडिक्शन नजर आ रहा है, ये इंशाल्लाह इसका जवाब आयत नंबर 48 में इंशाल्लाह वहां पर हम इस पर एक गुफ्तगू करेंगे, तो वो वहां पर इंशाल्लाह तफसील से गुफ्तगू आएगी। लेकिन यहां पर फिलहाल कुरान क्या कह रहा है, कुरान कह रहा है कि वस्तईनू, मदद को तलब करो। किससे मदद को तलब करो, वो मालूम है, खुदा से मदद को तलब करो। अच्छा, यहां पर ये बात भी वाजे है कि वस्तईनू, मदद को तलब करो, ये जो मदद को तलब करना है ये अलामत है इस बात की कि इंसान आजिज है, इंसान ज़ईफ है, इंसान कमज़ोर है, जो हमेशा हेल्पर, मदद और असबाब का मोहताज हुआ करता है। इंसान आजिज है, नातवान है, और जितना खुदा के सामने अपनी आजिजी और नातवानी का इजहार करेगा, जैसा कि खुद इस आयत के आखिरी में आ रहा है खाशईन, कि इंशाल्लाह खाशईन पर गुफ्तगू करेंगे, तो इतना ही इंसान जो कि वो कमाल तक पहुंचेगा। बस वाजी हो गया कि मदद को तलब करने का ऑर्डर दिया जा रहा है। अब चाहे बनी इसराइल हो, और बनी इसराइल खुब ये अकली लिहाज से भी जो वो साबित है कि ये तमाम मखलूकात खुदा से ये आयत मुखातब है, वलो जो को अगरचे ये आयत जो है वो बज़ाहिर मुमकिन है बनी इसराइल से मुखातब हो, मसलन अगर हम इसको मान भी लें, तो भी जो वो मुनाफात नहीं है, तजाद नहीं है, कॉन्ट्रडिक्शन नहीं है कि यह आयत जो कि वो मुसलमानों के लिए भी काबिल दर्स हो और इसके ऊपर इसके मुताबिक अमल करे। वो खुलासा है कि वस्तईनू, मदद को तलब करो। तुम लोग मदद को तलब करो किससे? अल्लाह से मदद को तलब करो। किस चीज के जरिए से मदद को तलब करो? यहां पर दो लफ्ज आए हैं, बिसब्र व सलाह, सब्र के जरिए से मदद को तलब करो, और नमाज के जरिए से मदद को तलब करो। खूब, अब यहां पर जो है वो दो चीजें आई, वस्तईनू बिसब्र व सलाह, सब्र के जरिए से और नमाज के जरिए से। खूब, अब चूंकि इंसान, यहां पर एक और चीज, एक और सवाल पैदा होता है कि किस चीज में मदद को तलब करें, सही ना, किस चीज में मदद को तलब करें। खूब, किस चीज में मदद को तलब करें? अब यहां पर मुफस्सरीन ने आम तौर पर जो माना किया है, मुफस्सरीन ने जो आम तौर पर यहां पे माना किया है, अक्सर मुफस्सरीन ने, वो गुनाहों से बचने की, यानी ये आयत जैसे साहिब मजमुल बयान अल्लामा तबरसी ने दोनों एहतमाल की बिना पर इसको, इसका माना बयान किया है। दोनों, दोनों से मुराद अगर ये आयत बनी इसराइल से मुखातब है तो इसका माना यूं करेंगे, और अगर ये आयत मुसलमानों से मुखातब है तो इस आयत का यूं माना करेंगे। सही, मिसाल के तौर पर मिसाल दूं मैं आपकी खिदमत में कि मसलन जो है वो ये कि अगर ये आयत अगर यहूदी से मुखातब है तो यहूदी से मुखातब है तो यूं है कि नबी अकरम की इत्तबा करो, और चूंकि उनके अंदर जो हुब्बुर रियासत है, इस हुब्बुर रियासत, हुब्बुर रियासत किसको कहते हैं? हुब्बुर रियासत यानी यानी खलीफा बनने का शौक, ताकत और कुदरत का शौक, हुकूमत का शौक, हुकूमत का एक शौक होता है, हुकूमत का एक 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 नशा है हुकूमत का, यानी ये जो दुनिया में बिला इस्तेसना जो लोग आते हैं और कहते हैं कि हम जो वो कौम की खिदमत गुजार हैं, और ये मालूम है कि ये सब चाहे कोई भी हो,
कोई भी हो, कोई से मुराद कोई भी हो, ये सिर्फ जो वो ढोंग है कि हम जो वो कौम के और लोगों के खिदमत गुजार हैं, हम खादिम हैं, ये सब बोलने की हद तक बातें होती है, वरना इंसान दौलत और शोहरत का भूखा और प्यासा, और इंसान के अंदर जो शिद्दत के साथ ये जो नशा है बहुत ही खतरनाक, चाहे मौलवी हो चाहे गैर मौलवी हो, सबके अंदर ये होता है। और उसका बहरहाल उसके अंदर उसका जो उसकी जिम्मेदारी कि इसका मुकाबला करे, ये जिहाद बिन नफ्स है। तो अब चूंकि यहूदियों का इनकार करना हो, मालूम था कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यहूदी क्यों इनकार कर रहे थे, क्यों इनकार कर रहे थे वो मालूम है, इनकी चौधराहट खत्म हो जाती, इनकी हुकूमत खत्म हो जाती, वो मालूम है। तो जो फरमाया आपने, याद नहीं आ रहा है, लेकिन मुझे एक शुबा है, एक शायबा है कि बाज उलमाए सू इमाम जमान अलैहिस्सलाम के आमद पर भी मुखालिफत करेंगे। क्यों? इसी वजह से, क्योंकि वो रियासत ख़त्म हो रही है, वो जो एक हमारे अंडर में लोग हैं, मोमिनीन हैं, वो सारा पावर ख़त्म हो जाएगा, वो पावर ख़त्म हो जाएगा। अल आइए, अब हम आइए असली तफसीर पे आइए। तो वस्तईनू, मदद तलब करो, मदद तलब करो, खूब मदद तलब करो। अगर यहूदी से मुखातब है तो तुम लोग, चूंकि तुम्हारे अंदर रियासत की मोहब्बत है, लिहाजा इस मोहब्बत, रियासत की मोहब्बत को दूर करने में खुदा से मदद को तलब करो। किस चीज के जरिए से? सब्र के जरिए से और नमाज के जरिए से। अगर ये आयत मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किया कि ये आयत अगर मुखातब हो बनी इसराइल से, हो कैसे? सब्र के जरिए से। सब्र किसे कहते हैं? सब्र किसे कहते हैं? सब्र कहते हैं, सब्र का माना क्या है? सब्र का मतलब होता है अपने नफ्स को ख्वाहिशात नफसानी से बचाना, रोकना। मसलन अगर आपको एक चोट लगे खुदा ना खास्ता, तो अगर जब ये कहा जाए कि सब्र करो, यानी अपने आपे पर कंट्रोल करो, चिल्लाओ मत, शोर मत करो, रो मत, गिरिया मत करो, जजा फजा मत करो, तो जो फरमा आपने, तो ये अपने आप को कंट्रोल, कफ बचा कर रखो, रोक के रखो, ये सब्र का माना है। मन उन नफ्स से, नफ्स को मना करना, नफ्स को रोक के रखना। तो अब सब्र के जरिए से, यानी इंसान चूंकि सब्र जो है वो एक सब्र जो कि वो सब्र मुख्तलिफ चीजों का होता है, सब्र मुसीबत पर होता है, सब्र इताअत में होता है, एक सब्र होता है सब्र इंदल मासियत, यानी इंसान गुनाह से अपने आप को बचा कर रखे, सही ना? जो सबसे आला तरीन सब्र की अकसाम रिवायत ने बयान की है, तीन किस्म के सब्र है, सब्र इंदल मासियत, सब्र इंदल ताआ, सब्र इंदल मुसीबा, ये तीन किस्म के सब्र हैं। और सबसे आला तरीन सब्र कौन सा है? सब्र इंदल, सबसे आला तरीन सब्र कौन सा है? सब्र इंदल मासियत, मासियत के वक्त का सब्र सबसे ज्यादा रिवायत के मुताबिक जो को सबसे ज्यादा सवाब है। मुलाहिजा फरमाया आपने, पर सब्र का मतलब क्या हो गया? अपने आप को बचा कर रखना, अपने आप को, अपने नफ्स को, नफ्स पर कंट्रोल करना, नफ्स को हवाए नफसानी और ख्वाहिशात नफसानी से काबू करना, बचाना, बंद करके रखना, सही ना? ये सब्र का माना है। तो हुब्बु रियासत, रियासत जो कि यहूदियों को रियासत का चाहने का खौफ था, लिहाजा कुरान कहता है कि सब्र के जरिए से कि अपने नफ्स को, अपनी ख्वाहिशात नफसानी को रोक के रखो, जब ये सब्र पैदा हो जाएगा तो इंसान के लिए आसान हो जाएगा, आसान हो जाएगा। क्या आसान हो जाएगा? कि इंसान जो कि वो रसूल की नबूवत का ऐलान करेगा। ये यहूदी जो उलमा थे, ये इनके लिए, इनको खौफ किस बात का था? कि इनकी जो उम्मत है, इनकी जो रियाया है, वो इनको छोड़कर रसूल के पास चले जाएंगी, सही ना?
लिहाजा ये इस पर इंसान जो अपने आप को बचाए, और ये इंसान अपनी जिंदगी में भी जाहिर है वस्ताइनु भी सब्र है कि इंशाल्लाह ये जो दूसरा टुकड़ा है अगर बकौल अल्लामा तबरसी की अगर ये यहूदियों से मुखातब है तो ये माना हो गया, और अगर जो है वो मुसलमानों से मुखातब है तो उसको बयान करते हैं हम। बस तवज्जो किया आपने, तवज्जो किया आपने कि वस्ताइनु भी सब्र व सलाह के मदद को तलब करो सब्र के जरिए से। कैसे मदद को तलब करना है ये मैंने आपकी खिदमत में अर्ज कर दिया, सही ना, ये मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किया कि अगर ये आयत मुखातब है यहूदियों से बनी इसराइल से तो वस्ताइनु बिसब्र, और इसी तरह वस्ताइनु बिसलात, क्योंकि पहले गुफ्तगू की थी कि सलात बहरहाल गुज़िश्ता उम्मतों में भी सलात थी, नमाज थी। अब अगर चाहिए ये बात जो वो एक डिस्कसेबल थी और पिछली गुफ्तगू में डिस्कस की थी कि आया उनकी नमाज में रुकू और सजदे थे या नहीं थे, ये हमने गुज़िश्ता उसमें जो वो डिस्कस किया था। अलाया वस्ताइनु बस मदद को तलब करो सब्र के जरिए से। कैसे सब्र के जरिए से, ये हमने आपकी खिदमत में बयान किया कि सब्र का माना किया है, सब्र का माना है अपने अपने आप को बचाना, अपने नफ्स को कंट्रोल करके रखना। इसीलिए शहर रमजान को, माह मुबारक रमजान को क्या कहा जाता है, शहर सब्र। तो जो फरमाया आपने शहर रमजान को शहर सब्र कहा जाता है, क्यों, इसलिए कि लअन्न साइम यसबरु नफ्सहू, क्योंकि रोजेदार जो को अपने नफ्स को रोक कर रखता है मुफ्तिरात और मुबतिलात रोजा से, खाने पीने से अपने आप को बचाता है। तो सब्र का मतलब होता है किसी को बंद कर देना, रोक लेना, सही ना, रोक लेने को जो वो किसी को हब्स कर लें अगर आप अगर किसी कमरे में, तो इसको भी जो वो सब्र कहते हैं। खो यहां तक ये बात वाजी हो गई, बस नतीजा क्या निकला कि अगर ये आयत मुखातब है तो यहूदियों को वस्ताइनु बिसब्र व सलात, खूब सलात के जरिए से, कैसे, खूब सलात के जरिए से ऐसे कि मसलन नमाज जो जिक्र खुदा है, जिक्र खुदा है, इसमें वाज़ो नसीहत है, अल्लाह सुबहान व ताला जो वो दर हकीकत रब है, वो दर हकीकत जिसको चाहता है इज्जत देता है, दौलत देता है, शोहरत देता है, क्योंकि हुब्बुर रियासत यहूदियों के अंदर हुब्बुर रियासत की वजह से अगर वो अगर मना कर रहे हैं, तो जो फरमा आपने अगर हुब्बुर रियासत की वजह से अगर वो मना कर रहे हैं तो फिर जो वो ये नमाज के जरिए से अपनी हुब्बे हुब्बे रियासत रियासत और हुकूमत की जो मोहब्बत है नमाज के जरिए से, क्योंकि नमाज में क्या होता है, नमाज नमाज में क्या होता है, नमाज में ये होता है कि इंसान नमाज में खुदा के सामने अपने आप को हाजिर करार देता है, वाज़ो नसीहत है उसके लिए ये नमाज, इसीलिए नमाज को क्या कहा गया कि इन्न सलात तन्हा अनिल फाहशाए वल मुनकर। कुरान क्या कहता है कि नमाज जो है वो इंसान को बुराइयों से, फाहशा और मुनकर बुराइयों से जो को नमाज रोकने वाली है। कैसे नमाज रोकती है, इस तरीके से नमाज रोकती है, क्योंकि नमाज वाज़ो नसीहत का सबब बनती है इंसान के लिए, इंसान हमेशा, इसीलिए बाद रिवायतों में आया कि जब रावी ने सवाल किया मौला नमाज को क्यों वाजिब करार दिया, तो इमाम ने तीन इल्लतों और तीन हिकमतों की तरफ इशारा किया, जाहरन हदीस मोतबर में, हदीस मोतबर है जाहरन, तीन रिवायतों की तरफ इशारा किया, एक ये कि यहां पर तौहीद उसको याद रहती है, चलो हल्की फुल्की सही, अब जाहिर जितनी तवज्जो करेगा, इसीलिए रिवायतों में बयान किया गया कि जितनी तवज्जो के साथ इंसान नमाज पढ़ेगा उतनी ही उसकी नमाज खुदा की बारगाह में कबूल होगी। अला ये हाल बस जो है वो तवज्जो फरमाया आपने कि तीन फायदे इमाम अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते उस नकल के मुताबिक, पहला क्या, पहला है कि तौहीद उसको याद रहेगी, दूसरा गैर खुदा को डिनाए नफी करने का जहन में रहेगा, और तीसरा वो गुनाहों का इस्तग़फ़ार, गुनाहों की तौबा, अपने गुनाहों की तौबा और इस्तग़फ़ार करेगा। ये फलसफा बयान हुआ नमाज का उस रिवायत के अतबार से, करके मुख्तलिफ रिवायतों में मुख्तलिफ फलसफे बयान हुए कि इसमें कोई तजाद और कॉन्ट्रडिक्शन और तजाद नहीं है ये।
बस तवज्जो क्या कि किस तरीके से मदद यहूदियों को ये आयत ये कैसे मुखातब है, वस्ताइनू मदद को, अल्लाह से मदद को तलब करो, अल्लाह से मदद को तलब करो, अल्लाह से मदद को तलब करो, किस बात के लिए, इस हुब्बुर रियासत को खत्म करने के लिए, एक सब्र के जरिए से मदद को तलब करो और एक नमाज के जरिए से। और कैसे ये होगा ये मैंने आपकी खिदमत में बयान किया कि किस तरीके से। खूब अगर ये आयत मुखातब है किससे, यहूदियों से, तो ये आयत का तर्जुमा इस तरह करेंगे। और अगर ये आयत जो है वो मुखातब है मुसलमानों से, सही ना, हद अकल अगर मुसलमानों से, अगर यानी अगर ये आयत अगर यहूदियों से मुखातब हो भी तो भी जो है वो मुनाफात नहीं है, कॉन्ट्रडिक्शन नहीं है, तजाद नहीं है कि मुसलमानों को भी यह आयत जो को वो हुक्म दे तो कोई हर्ज नहीं। जिस तरीके से जो बयान किया मुसलमानों से, अगर मुसलमान अगर मुखातब है तो किस तरह इसको इसका तर्जुमा करेंगे, इसका तर्जुमा करेंगे कि सब्र किस चीज के ऊपर सब्र करें, इंसान जो को जो खुदावंद मुताल ने इंसान को तकलीफ दी है, तकलीफ शरी दी है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करने का जो वादा करने के जो सवाब अदा करने का जो वादा किया है, इस वादे पर यकीन हासिल करने के लिए और शरी जिम्मेदारी की तकलीफ को पूरा करने के लिए खुदा से मदद को तलब करो सब्र के जरिए से। और आपकी खबर मैंने बयान किया कि सब्र क्या है, सब्र की तीन अक्साम बयान की ना मैंने, सब्र इंदल मासिया, सब्र इंदल ता व सब्र इंदल मुसीबा, ये तीन हालतों में जो कि वो सब्र हुआ करता है, गुनाह के वक्त, इताअत के वक्त और मासियत के और मुसीबत के वक्त, ये तीन वक्त जो को वो है सब्र है। बस यहाँ पर रसूल की इत्तबा करने में सब्र करो, यानी जो ख्वाहिशात नफसानी और मासियत के खिलाफ जो नफ्स जा रहा है उसको बचा कर रखो, सब्र करना हब्स करके रखना, मना करके रखना, रोक के रखना। और नमाज के जरिए से सब्र, क्योंकि नमाज में आप कुरान की तिलावत करते हैं, तदब्बुर करते हैं उसके माना में, उसके मौइज़े, उसकी वाज और नसीहत से कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, सिर्फ तेरी से ही तेरी इबादत करते हैं, गैर खुदा की इबादत नहीं करते, तू जी से मदद को तलब करते हैं, तू ही इन्नल्लाह अला कुल्ले शैइन क़दीर है, तू ही तमाम मुसीबतों को, तमाम बलाओं को टालने वाला है, तमाम मुसीबतों को दूर करने वाला है। बस ये चीजें जो इंसान वाज़ो नसीहत लेता है। और ऊपर जैसा कि आपकी खिदमत में बयान किया कि इन्नस्सलाह तन्हा अनिल फाहशाए वल मुनकर, की नमाज जो वो किस तरह जो वो फाहशा और मुनकर से बचाती है, बइन माना के ये जो वो इसके जरिए से वो वाज़ो नसीहत लेता है। बस मदद को तलब करो। बस आमतौर पर मुफस्सरीन ने इस्तईनु बिस्सब्र वस्सलात का ये माना किया है, वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलात, क्या कि मदद को तलब करो सब्र के जरिए से और नमाज के जरिए से, सही। खूब, ये तो इस बिना पर था कि अगर हम सब्र का माना सब्र करें, लेकिन चूंकि रिवायतों में सब्र आया है, सौम को सब्र कहा है, और मुतअद्दिद रिवायतों में सौम को, यानी सौम यानी रोजा, खूब रोजे के जरिए से, यानी सब्र को, सब्र की तफसीर हुई है बाद रिवायतों में सौम के जरिए से, यानी रोजे के जरिए से, यानी तलब खुदा से मदद को तलब करो सौम के जरिए से, रोजे के जरिए से। क्योंकि रोजे के जरिए से कैसे मदद तलब होगी, क्योंकि इंसान रोजे में प्रैक्टिस करता है किस तरह अपने नफ्स पर काबू रखना है, सामने लजीज खाने हैं, पानी की प्यास लगी है, दूसरे मुब्तला थे रोजा के जो को असबाब मुहैया है, तो किस तरह जो को इंसान जो है वो सब्र रोजे के जरिए, रोजे में सब्र करता है, तो ये गोया उसको तमरीन करवाई जा रही है। इसीलिए कुरान ने क्या कहा है, या अय्युहल लज़ीना आमनू कुतिबालेकुमुस्सियाम कमा कुतिबालल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून, कि रोजा रखने से इंसान के अंदर तकवा की सलाहियत पैदा होती है, सही ना, तकवे की सलाहियत, क्योंकि तकवा का, कि तकवे में क्या होता है, तकवे में अपने नफ्स पर काबू रखना होता है, इताअत करनी होती है, मुहरमात से अपने आप को बचाना होता है, लिहाजा रोजा जो है इंसान को इस बात को उसको प्रैक्टिस करवाता है। बस तवज्जो फरमाए आपने कि सब्र को, रोजे को सब्र, यानी सब्र की तफसीर आई है रोजे के जरिए से। अब यहां पर मुमकिन है हम ये कह सकते हैं कि यानी कातियत के साथ नहीं कह सकते, लेकिन एक एहतमालन एक बात कह सकते हैं, और जैसा कि उलमा फोकहा, उलमा से मुराद फोकहा, कि फोकहा जो है वो
के एतबार से इनको जो वो जो आमतौर पर रिवायतों में जो आता है, तो उसकी यानी उन्होंने अभी कही नहीं है बाकायदा, लेकिन आम तौर पर फकीह यहाँ पर जाहिरन ये कहेगा, क्या कहेगा कि सब्र को उसके अपने ओरिजिनल मानों में बलो जो को चाहे, रिवायत में सब्र से मुराद सौम आया हो, फिर भी अगर हम सब्र को बेमाना आम लें तो कोई कॉन्ट्रडिक्शन और तजाद नहीं है। जिसा सिरात मुस्तकीम अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम एक मिसाल एक एग्जाम्पल है, तो सब्र की एक एग्जाम्पल जो वो सौम है, मुमकिन है ये कोई आकर एक इस्तेफादा करे। हो ये आयत का ये टुकड़ा, आयत नंबर 45 का ये टुकड़ा कि वस्तईनु बिसब्र व सलाह। उसके बाद आगे आयत क्या कहती है वह, अच्छा नहीं नहीं नहीं, नहीं माजरत के साथ, ये तो अभी हमने उनका बयान बयान किया, आम तो मुफस्सरीन का बयान आपकी सदन में बयान किया, लेकिन यहाँ पर मैं अपना एक नुक्ता बयान करना चाहता हूँ कि तवज्जो करें। यहाँ पर अक्सर मुफस्सरीन ने आपकी खिदमत में अर्ज किया कि अक्सर मुफस्सरीन ने वस्तईनु का माना किस एतबार से किया, मासियत के एतबार से, नफ्स परस्ती के एतबार से, कि नफ्स को बचाने के लिए चाहे यहूदी वाला माना क्या हो, चाहे मुसलमान वाला माना कि मुसलमानों के एतबार से माना किया हो, वस्तईनु मैं खुदा से तलब मदद करो, सब्र और शुक्र के सब्र और नमाज के जरिए से, ख्वाही अब मैं यानी गोया मुफसरीन के एतबार से माना करूं कि मैं खुदा से मदद को तलब करो सब्र और नमाज के जरिए से, किस चीज के बारे में मदद को तलब करो, ख्वाहिशात नफसानी की मुखालिफत के लिए, तो जी फरमाए आपने ख्वाहिशात नफसानी की मुखालिफत के लिए, ये तकरीबन मुफसरीन की बातों का खुलासा बन जाएगा। लेकिन अब आपकी खिदमत में मैंने हमेशा हमेशा इस बात को मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किया, और मुझे लगता है कि ये जो है वो शायद मैं अभी तक अपनी बात को नहीं मालूम कि हम लोग अपनी जिंदगी में इसको कितना इम्प्लीमेंट करते हैं, या सिर्फ मेरी गुफ्तगू में ही इसको इम्प्लीमेंट करते हैं कि आप आंख बंद करके ना सुना करें, आंख बंद करके ना सुने, बल्कि कुरान की आयत या रिवायत का जुहूर देखा करें, जुहूर देखें कि आया कुरान की आयत का ये जुहूर है या जुहूर नहीं है। और मुमकिन है कोई आकर कहे वस्तईनु, अब यहां तक तो सही है, तलब मदद करो, अब ये भी मालूम है कि अल्लाह से तलब मदद करो, सब्र का माना भी रोशन, नमाज का माना भी रोशन, अब इसको तलब मदद किस तरह करो, किस चीज में करो, जुहूर किस चीज में रखता है, जुहूर किस चीज में लगता है, किस चीज में ये आयत जुहूर रखती है। और जब आपसे ये कहा जाए कि आप जो है वो मदद को तलब करो, खूब तवज्जो कीजिएगा, अपनी प्रैक्टिस करें, खूब प्रैक्टिस किया करें, सारे नंबर दिरायत के हैं, रिवायत के कोई नंबर नहीं है, रिवायत के नंबर हैं लेकिन सारे नंबर दिरायत के हैं। दिरायत यानी वो क्या डेप्थ, उस वो आयत वो रिवायत क्या बयान करना चाहती है, ये इसके हैं सारे नंबर। आयत कितनी याद है, आयत जो है वो आपने दे पढ़ ली, तर्जुमा पढ़ लिया, नहीं, सारे नंबर दिरायत के हैं कि क्या है रिवायत, कि अल्फो रिवायत इन खैरु मिन दिरायत रिवायत इन, कि हजार रिवायत को पढ़ लेना से ज्यादा अफजल क्या है, एक रिवायत की दिरायत को समझना, तो सारे नंबर दिरायत के हैं। अब आप हैं और ये आयत है, जब कोई ये कहा जाए, ये कहे कि मदद तलब करो, मदद तलब करो, अब इंसान इस दुनिया में आया है, दुरुस्त सही, बलाओं में गिरफ्तार होता है, सही है या सही नहीं, बिल्कुल दुरुस्त हो, बैन कब बैन अल्लाह, इंसाफ से भी बताइए कि जो है वो जब इंसान से ये कहा जाए कि मदद को तलब करो तो जुहूर किस चीज में रखता है, वो जुहूर रखता है जब इंसान कोई परेशानी में गिरफ्तार हो, बलाया में गिरफ्तार हो, मुसीबत में गिरफ्तार हो, मुसीबत में गिरफ्तार हो। यानी आपकी खिदमत में एक बात अर्ज करूं कि दुरुस्त है कि सब्र तीन किस्म के सब्र है, सब्र इंदल मुसीबा,
सब्र इंदल मासिया, सब्र इंदल इताह। लेकिन अगर खाली सब्र का लफ्ज आए तो जहन कहां जाता है, इसी को जुहूर कहते हैं। अगर रिवायत आकर बयान ना करती तो जो है वो कोई माना जुहूर नहीं रखता था। सब्र जो कि वो सब्र जो है वो जुहूर रखता है मुसीबत में, जुहूर मुसीबत में सब्र करने में जो कि वो इंसान का जो कि वो जहन जाता है। वस्तईनू, दुरुस्त है कि इंसान को इताअत में भी खुदा की तौफीकात चाहिए, लेकिन इसके लिए जुहूर नहीं रखता इसमें, और बेहसब जाहिर मुझे ऐसा लगता है। फिर भी आप देखें आया यानी अला आई हाल या वस्तईनू उमूम में जुहूर रखता है। उमूम यानी क्या मतलब, यानी इताअत के लिए, गुनाह से बचने के लिए नमाज और सब्र के जरिए से खुदा को खुदा की मदद को तलब करो, या ये कि वस्तईनू खाली जो कि वो सिर्फ और सिर्फ बलाओं के वक्त, मुसीबत के वक्त इंसान सब्र के जरिए से। और मालूम है बेहतरीन कि अगर इंसान सब्र करेगा तो इंसान को बला आसान हो जाएगी। बाद रिवायतों से भी जहरन इस्तेफादा होता है कि जब इंसान सब्र करता है, जब इंसान सोचता है कि ये खुदा की तरफ से है, जब इंसान तसव्वुर करता है कि ये खुदा की तरफ से है, खुदा इन्नल्लाह अला कुल्ले शैइन कदीर, मेरे इख्तियार में कुछ नहीं है, जो कुछ है वो सिर्फ खुदा के इख्तियार में है, अगर ये इंसान अपनी जिंदगी में अपने अंदर उतार ले तो बला बला नहीं रहेगी। किस बात पे इंसान जजा फजा करेगा, किस बात पे इंसान जो वो हंगामा करेगा, किस बात पे इंसान जो को शोर करेगा, जब मालूम है कि मेरे इख्तियार में कुछ नहीं है, मुझे सब्र करना है, सारी कुदरत उसकी की है, वही अपने बंदे से मोहब्बत करता है, वही अपने बंदे की तमाम जरूरियात को जानने वाला है, खैर और शर को जो बंदे की जानने वाला है वो खुदा। जब इंसान सब कुछ सोचे सुनेगा, तसव्वुर करेगा, इस पर सब्र करेगा, खूब उसके लिए वो मुसीबत वो बला क्या हो जाएगी, वो सहलो आसान हो जाएगी, वो बला सहलो आसान हो जाएगी। तवज्जो फरमाए आपने, बस बस तईनु बिस सब्रे, बस यहां पर यानी अपनी परेशानियों में, अपने गम और गुस्सों में, अपने मुसीबतों में खुदा की जो को मदद को तलब करें, किसके जरिए से, सब्र के जरिए से। जब सब्र करेंगे तो आपने जो कि वो मदद मिल जाएगी, आपको मदद हासिल हो जाएगी। इसी तरह नमाज के जरिए से, खूब नमाज के जरिए से किस तरह हो सकता है, मुमकिन है नमाज के जरिए से एक एक जो एक जवाब ये है, ताबुदन खुदा ने कहा है, नमाज मुसीबत आए नमाज पढ़ तुम्हारी बलाएं टल जाएगी, नहीं हो सकता है, मगर खुदा नमाज का ये असर नहीं रख सकता है, जरूरी है कि मैं अपनी तरफ से कोई खिताबत करूं। अब ये तवज्जो करें, इंसान जब हर चीज का फलसफे में जाता है तो फिर वो खतीब बनता है, फिर वो आलिम नहीं बनता है, फिर वो खतीब हुआ करता है। ये जो हर चीज का अपने हिसाब से एक फलसफा निकालना, एक मतलब निकालना, एक माना निकालना, ये जो कि वो जो वो ये इंसान नहीं है। आप हम और आप ये देखें कि एक लफ्ज जब इमाम अलैहिस्सलाम या कुरान कह रहा है तो किस चीज में जुहूर रखता है, अब ताबुद है नमाज में जो कि वो खुदा ने ताबुद, मगर नमाज की ताकत और कुदरत नहीं हो सकती है कि खुदा ने मतलब नमाज के जरिए से जो को बलाओं को दूर करें। बस तवज्जो फरमाए अपने, मुफस्सिरीन ने क्या माना किया, हमने क्या माना ऐड किया, या हमारे जहन में जो माना था कि वस्तईनू। अब आपकी खिदमत में चंद रिवायात की तरफ इशारा करता हूं कि रिवायात में भी अगर आप देखें तो रिवायात ने वो वाला माना नहीं किया जो मुफस्सिरीन ने माना किया है। मुफस्सिरीन ने आमतौर पर क्या माना किया है, मुफस्सिरीन ने आमतौर पर यही माना किया है वस्तईनू यानी मासियत के ऊपर, गुनाह के ऊपर सब्र के जरिए से, नमाज के जरिए से। जबकि अगर आप रिवायात अगर आप देखें तो, अब मैं एक रिवायत आपकी खिदमत पढ़ता हूँ या कुछ रिवायत जो मेरे सामने देखता हूँ मैं, कि रुवे अन सादिक अलैहिस्सलाम छठे इमाम से रिवायत है कि अन्नहु काल मा यमनउ अहदकुम इज़ा दखल अलैहि गमुन मिन गुमुम दुनिया, कि क्या माने हैं तुम्हारे लिए, तुम में से हर शख्स के लिए, किसी के लिए क्या माने हैं जब तुम्हारे लिए अगर मुसीबत दुनिया आए, तो क्या माने तुम्हारे लिए कि अय्यतवज्जा, कि जाओ वुजू करो, सुमयत खुलुल मस्जिद, उसके बाद मस्जिद में दाखिल हो, फयर का रकअतैन,
और उसके बाद दो रकत नमाज पढ़ो, वयदुल्ला फीहा, और इन दो रकत नमाज में अल्लाह से दुआ करो, बस तुम्हारी जो कि वो, बस देखा आपने कि गुमों में दुनिया, दुनिया की परेशानियों के लिए इमाम अलैहिस्सलाम यहाँ पर ये आयत, फिर इमाम फरमाते हैं अमा समेत अल्लाह अज़्ज़ा वजल, क्या तुमने कुरान की आयत नहीं पढ़ी है कि कुरान क्या कहता है, वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलाह। खूब इमाम ने वस्तईनु में खूब किसके ऊपर इम्प्लीमेंट किया, दुनिया की मुसीबतों के ऊपर इम्प्लीमेंट किया। और ये इस बहन आपकी खिदमत में अर्ज किया कि ये जुहूर भी यही है, बईद नहीं कि वस्तईनु जुहूर रखता हो दुनिया की मुसीबत के लिए। तो जो फरमाया आपने कि इमाम अली ने कहा कि दखल आले गम बिन गुमू मिन दुनिया, एक बात आपकी खिदमत में अर्ज कर दूं, यहां पर मैं इस रिवायत को बेउनवाने सपोर्टर लाना चाह रहा हूं कि यह रिवायत सपोर्ट कर रही है, इस रिवायत से इस आयत का तर्जुमा और माना नहीं करना चाह रहा हूं। ये बात मैंने क्यों कही, मुमकिन है कोई आकर ये कहे कोई सही है ये आयत इसमें शामिल है, लेकिन उसको भी बयान कर सकती है, लेकिन मेरा ख्याल है कि उसमें ये जहूर नहीं रखती है। अला ये हाल, यहां पर ये रिवायत जो मैंने आपकी खिदमत में बयान की, इस रिवायत में भी एक छोटी सी दरायत देख लें। इमाम अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, मा यमनउ अहदुकुम, क्या माने तुम्हारे लिए कि इज़ा दखल अलैहि गम्मुन मिन गुमूमि दुनिया, कि जब दुनिया के गमों में से कोई गम तुम्हारे ऊपर दाखिल हो जाए तो अय तवज्जा, तो वुजू करो, सुम्मा यदखुलुल मस्जिद, अब कोई आकर कहे अच्छा मस्जिद में जाके नमाज पढ़नी है, नहीं ये इस्तेफादा नहीं होता है। सुम्मा यदखुलुल मस्जिद ये एक एक जो वो ऐसा ही है जैसे इमाम ने कहा अय तवज्जा वुजू करो, और अगर इमाम कह देते कि रुकू नमाज दो रकत नमाज पढ़ो तो वुजू समझ में नहीं आता, और मालूम है कि वुजू समझ में आता, तो वुजू करो मस्जिद में दाखिल करो, इनको कहते ये अहकाम, मैंने इस पे तफसील से गुफ्तगू की, ये अहकामात इरशादी है। अहकामात इरशादी यानी मिसाल के तौर पर जब मैंने इसमें बड़ी तफसील से इस पर गुफ्तगू की थी कि माँ मिसाल के तौर पर जब ये कहती है बेटी को जाओ बर्तन धो, तो ये बर्तन धो अमरे मौलवी है, लेकिन जब वो माँ ये भी कहे कि जाओ बर्तन धोना, लेकिन बर्तन धोने से पहले आस्तीन सही तरीके से चढ़ा लेना और लाइट खोल लेना किचन की, तो अब ये लाइट खोलना ये हुक्म मौलवी नहीं है कि लाइट खोलने का अलग सवाब है, आस्तीन चढ़ाने का अलग सवाब है, नहीं बल्कि ये अमरे इरशादी है कि तुम्हारे कपड़े गीले ना हो जाए, लाइट खोल लेना ताकि तुम्हें सही तरीके से दिखाई दे। असल जो अमरे मौलवी है वो क्या है, वो अमरे मौलवी क्या है, वो बर्तन धोने का माँ का जो हुक्म है वो अमरे मादरी है, अमरे मौलवी है, बाकी अमरे इरशादी है। तो यहां पर ये तवज्जा सुम्मा यदखुलुल मस्जिद, जैसे मिसाल के तौर इमाम अली सलाम यूं कहे कि ये तवज्जा सुम्मा यदखुलु मुसल्ला, कि जो कि वो मुसल्ले में जो कि वो दाखिल हो जाओ। जी कोई सवाल है आपका? एक छोटा सा सवाल था कि जी ये जो आप कह रहे हैं कि जैसा आपने समझाया कि जहूर जो है वायद का यही बनता है, तो क्या वजह है कि जिसकी वजह से अल्लामा तबरसी ने भी जिस तरह आपने कहा कि उन्होंने भी इसके वो वाले मातना किए जो जहूर में नहीं। हो, ये तो बहरहाल देखें ये तो बहुत ही तफसीली इसका जवाब है, छोटा सवाल नहीं है ये। देखें ये बाज़ औकात क्या मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूं कि बाज़ औकात ऐसा होता है कि अक्सर मुफस्सरीन एक माना कर रहे होते हैं, और मैंने काफ़ी सुन्नी, काफ़ी से मुरादी के शायद दो चार सुन्नी तफासिर देखी होंगी, उन्होंने भी तकरीबन यही माना किया, तो ये भी एक वजह बन जाती है कि बाज़ औकात जहन में आता है कि बस यही एक माना होता है। और बहरहाल ये आजकल के जो फुकहा हैं और जो आजकल के दरस खारिज में जिस तरीके से पढ़ाया जाता है, और तो ये एक जहूर के ऊपर जो वो बड़ी बड़ा जोर होता है आजकल के दरस खारिज में, जो जहूर के ऊपर जो वो बड़ा, हालांकि कभी ऐसा नहीं कि हमारे बुजुर्गान का कोई वो नहीं है, लेकिन बहरहाल अब मैं इससे ज़्यादा क्या कहूँ, लेकिन बहरहाल ये वजह हो सकती है कि जो मैंने आपकी खिदमत में अर्ज की कि अक्सर मुफस्सिरीन ने यूं माना किया, शायद मुमकिन है इनके जहन में भी एक इंसान का एक बैकग्राउंड बन जाता है। हल आइए हल हम
जो है वो याद रखिएगा, हमारे बुजुर्ग उलमा काबिल एहतराम है, लेकिन आगे बढ़ो जल्दी का एक जुमला बहुत खूबसूरत जुमला है, आगे बढ़ो जल्दी का के तवज्जो कीजिएगा, आगे बढ़ो जल्दी एक जुमला कहते हैं कि किसी भी बुजुर्ग की बुजुर्गी तुम्हारी आगे बढ़ने में रुकावट ना बने। अब आप ये कहो कि मिसाल के भाई अल्लामा तबरसी ने कह दिया खत्म हो गई, शेख दूसरी ने कह दी बात खत्म हो गई, ये जो आज हमारे हौजात इल्मिया जिंदा हैं इसी वजह से जिंदा हैं। शेख अंसारी आए, शेख अंसारी का जो कि वो पिदर बुजुर्गवार आए, इल्मी मैदान में जो वो हम किसी से मुतासिर नहीं होंगे, एहतराम हर आलिम का, हर फकीह का, हर मुज्तहिद का, हर इंसान का एहतराम है, लेकिन किसी की बुजुर्गी आपकी जहनी तरक्की के लिए रुकावट ना बने, आपके जहनी और आपके इस्तेमाल के लिए रुकावट ना बने। जिस तरह शेख तूसी के बाद एक तवील अरसे के लिए इश्तिहाद बंद हो गया, ये कहकर लोगों ने, उलमा ने इश्तिहाद बंद कर दिया, भाई शेख तूसी ने कह दिया अब नहीं हम कहीं कुछ कहेंगे। हो ये इश्तबा था, ये अगरचे बुजुर्ग उलमा थे लेकिन बहरहाल इश्तबा गैर मासूम से ही होता है, बुजुर्गों से ही इश्तबा होता है। तो बहरहाल ये इसके अलावा भी कुछ रिवायत हैं, वो इंशाल्लाह मैं अगली दफा आपकी खिदमत में बयान करूंगा। ये रिवायत, ये आयत, आधी आयत हमने पढ़ी, वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलात व इन्ना लकबीरतुन इल्ला अलल खाशीन। इंशाल्लाह अगली दफा इसको आपकी खिदमत में इसको देखेंगे, और ये आगे का टुकड़ा भी जो वो काबिले तवज्जो टुकड़ा है आयत का, इंशाल्लाह अगली दफा इसको कंटिन्यू करेंगे। वा आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।